Good afternoon to all. So today we will discuss on the part what hypertensive rate, the grade of hypertensive retinopathy. So how to grade and how to know this is the grade one and grade muscle stage one, stage two, stage three, and then stage four retinopathy. So as I said, like in hypertensive retinopathy, there are like various stages. First stage is vasoconstriction. Second is sclerotic phase and third is exudative phase. So in between, apart from three phases, there are also stages where the artery and vessels passing through it. Like stage zero, there is no visible abnormalities, and stage one, diffuse arterial narrowing, and stage two, as I said, vasoconstriction phases, stage one, and the diffuse arterial narrowing. And stage two also stage one plus focal arterial constriction, मतलब दोनों artery and vessels will get constricted. Stage three you can see the retinal hemorrhage. In stage two you'll find out the sclerotic occluded vessels. Here you can see the abinicking. Abinicking मतलब arteries are indenting, like indent the vessels part, and that vessels for these vessels getting block or artery getting block, and for that retinal hemorrhage also appear. So stage 2 plus retinal hemorrhage, and stage 4 is the stage 4 hypertensive retinopathy will have hard exudative retinal edema. So as we have here, like vasoconstriction, one is sclerotic and another is exudative. So in stages also you will find out, in stage 1 there is vasoconstriction, in stage 2 also vasoconstriction or also, as well as arterial constriction, and stage 3 you will find out the retinal hemorrhage, stage 2 plus retinal hemorrhage, and stage 4 you will find out like exudative phase, hard exudation and retinal edema. So now we will see the pictures. Okay, now we'll demonstrate the picture. What is stage 1, stage 2, stage 3, and stage 4? Just hold on. So, coming to the first part, like this is the classification of a grade 2. So, classification of grade 1 plus grade 2, hypertensive retinopathy. So, there are two features. So, first is here you can see the arterial narrowing. So, 2:1 ratio, we usually have 2:3 रेशियो में होता है. अगर तीन हुआ, ये थ्री टाइम्स हुआ, ये टू टाइम्स उसका होना चाहिए. कभी कभी 2:1, 2:1/2 रेशियो में हो जाता है, बहुत ही थिन हो जाता है. देखो यहाँ पे पहले स्टेज में वास्तव कंस्ट्रिक्शन होता है, तो यहाँ पे हमारा आर्टेरियल नैरोइंग और आर्टेरियल कंस्ट्रिक्शन होता है. बस सेकेंड थिंग यहाँ पे देखो, ये साइन है, जो बोनेट साइन बोलते हैं ना हम लोग, सॉरी सर्व साइन, उसको ऊपर इंडेंट कर देता है. करेक्ट, ये भी निकिंग होता है. ये भी निकिंग मतलब आर्टरी उस वेन के ऊपर इंडेंट करके चला जाता है, बहुत ही प्रेस करते हैं. प्रेस करने के कारण से क्या होता है, कॉपर वायरिंग वेसल्स और सिल्वर वायरिंग वेसल्स आपको पता चलता है. कॉपर वायरिंग इसको पढ़ेंगे आगे. तो ये है ग्रेड 1 प्लस 2. ग्रेड 1 और 2 में क्या होता है, वैसोकंस्ट्रिक्शन होता है और ये भी निकिंग होता है. देन कमिंग टू द ग्रेड 3 पार्ट, ग्रेड 3 में क्या होता है आप लोगों को, उसमें होता है हमारा जो पार्ट होता है रेटिनल हेमरेज अपियर होता है, और पार्टली हमारा माइल्ड एक्जुरेटिव होता है और रेटिनल हेमरेज. अगर आप देखोगे रेटिनल हेमरेज, देखो यहाँ पे रेटिनल हेमरेज, आर्टरल टॉक्सिसिटी और थिनिंग, आर्टरल थिनिंग होता है और एबिनिकिंग, मतलब देखो यहाँ पे एबिनिकिंग हो रहा है, यहाँ पे प्रेस हो रहा है ना, एबिनिकिंग है और आर्टरल थिनिंग है, और क्या हमें ये देखो एडिमा है, नॉर्थवेलर एडिमा होता है. तो ये ग्रेड 3 में होता है. तो ग्रेड 3 में क्या होता है, ग्रेड टू मतलब हमारा जैसे एबिनिकिंग होता है और ए भी वास्टोकंस्ट्रिक्शन होता है, उसके साथ क्या होता है, हमारा रेटिनल हेमरेज अपियर होता है और नॉर्थवेलर एडिमा, जैसे कॉटन वूल स्पॉट हो गया, माइल्ड एक्जुडेशन आता है. ठीक है, ये हो गया ग्रेड 3. ग्रेड 1, 2, 3 चला गया. सो ग्रेड 4 में क्या होता है, नंबर एक्सटेंसिव रेटिनल हेमरेज थ्रू आउट द फंडस विद एक्जुडेशन, मतलब आपको ऐसे लाइक मैसिव एक्जुडेशन और रेटिनल एक्जुडेशन विद लाइक पैपिलोएडिमा. पैपिलोएडिमा मतलब डिस्क एडिमा. देखो ये होता है हमारा डिस्क एडिमा. मेरा पॉइंटर दिख रहा है आप लोगों को? हेलो, यस सर, दिख रहा है. मेरा पॉइंटर दिख रहा है? यस सर. जब मासिव एक्जुडेशन, बहुत ज्यादा एक्जुडेशन रहेगा, मैकुलर स्टार जैसे रहेगा, और क्या नर्व फाइबर एडिमा विद एक्सटेंसिव रेटिनल हेमरेज विद पैपिलोएडिमा, ये होता है हमारा ग्रेड 4 होता है. तो इसमें दो चीज होता है हमारा, एक एबिनिकिंग होता है,
एक कॉपर वायरिंग होता है, सिल्वर वायरिंग वेसल्स आर्टेरियल होता है। तो सिल्वर वायरिंग और कॉपर वायरिंग का देखो वहां पे दो नाम दिया होगा आपको, एक सेकेंड। अगर आप देखोगे यहाँ पे देखो, अगर ये हमारा ये चार स्टेजेस स्टेज चला गया कि हम हाइपरटेंशन रेटिनोपैथी को चार स्टेज में डिवाइड करते हैं। वन टू में क्या होता है, एबी लीकिंग प्लस वैसोकंस्ट्रिक्शन होगा, ग्रेड थ्री में होगा रेटिनल हेमरेज विद माइल्ड एब्जुरेशन एंड प्लस स्टेज टू, स्टेज टू का वैसोकंस्ट्रिक्शन वगैरह रहेगा। इन स्टेज थ्री में क्या होगा, स्टेज थ्री प्लस एक्सटेंसिव रेटिनल हेमरेज विद मैसिव रेटिनल एब्जुरेशन विद ऑप्टिक डिस्क एडिमा, सो दैट इज कॉल्ड स्टेज फोर हाइपरटेंशन रेटिनोपैथी। ये हो गया टोटल रेड रेटिनल क्लासिक मतलब हाइपरटेंशन रेटिनोपैथी का स्टेजेस हो गया। इफ यू कंसीडर ओनली आर्टरी पार्ट, आर्टरी में क्या चेंजेस आता है, तो यहाँ पे देखो आर्टरी में क्या चेंजेस है, ब्रॉडनिंग एंड आर्टरियल लाइट रिफ्लेक्स। तो क्या होता है, बहुत ज्यादा आईआर लाइटिंग, जिससे हमारा आर्टरी और वेन को डिफरेंशिएट करने के लिए अगर आपको रेटिना में दिया जाए तो आपको ये होता है। देखो अगर ये पिक्चर्स दिखोगे, देखो ये थोड़ा लाइटिंग दिख रहा है ना, दिख रहे हो, ये हमारा ये थोड़ा लाइटिंग दिख रहा है, दैट मीन्स आपको पता चल जाएगा ये आर्टरी यूजुअली थोड़ा थिनिंग होता है, लेकिन इतना भी थिन नहीं होता है और थोड़ा लाइटिंग होता है, ये थोड़ा डार्कर होता है। लेकिन उस कंडीशन में क्या होगा, बहुत ज्यादा लाइटिंग रहेगा और ब्रॉडनिंग हो जाएगा। स्टेज टू में क्या होगा, एबी क्रॉसिंग चेंजेस होगा, जैसे एबी निकिंग मैंने बोला, एबी निकिंग होता स्टेज वन प्लस एबी क्रॉसिंग। एबी क्रॉसिंग मतलब आर्टरी और वेन, आर्टरी क्या करेगा वेन के ऊपर प्रेस करेगा, प्रेस कर जो सॉल्ट साइन होता है हमारा, एबी निकिंग बोलते हैं उसको, प्रेस करेगा। देन स्टेज थ्री में क्या होगा, कॉपर वायरिंग ऑफ आर्टरीज। कॉपर वायरिंग क्या होता है, यूजुअली नॉर्मल जो रेटिनल वेसल्स होता है, ये देखो रेटिनल वेसल्स आर्टरी क्या होता है, रेडिश दिखता है ना, वहां पे क्या होगा येलोइश चेंजेस होगा, कॉपर वायर जैसे येलो दिखता है, येलोइश चेंजेस आ जाएगा, तो इसको बोले कॉपर वायरिंग आर्टरीज बोलते हैं। तो धीरे धीरे कॉपर क्यों होता है, बिकॉज ऑफ एबी निकिंग। तो धीरे धीरे एबी निकिंग परसिस्ट रहा तो क्या करेगा, वहां पे सिल्वर वायरिंग हो जाएगा। सिल्वर वायरिंग मतलब व्हाइटिश स्क्लेरोटिक फेज आ जाएगा, ठीक है। स्क्लेरोटिक फेज होने के कारण से क्या होगा, पूरा ब्लड वेसल्स रुक जाएगा, वहां पे वेसल्स डैमेज होने लगेगा, एक्सटेंसिव रेटिनल हेमरेज होगा, एजुडेशन, ये सारे फेजेस आ जाएगा। तो ये था हमारा आर्टरी का ओनली क्लासिफिकेशन की स्टेज वन में आर्टरी में क्या होता है, स्टेज टू में क्या होता है, स्टेज थ्री एंड स्टेज फोर। आपको ब्रॉडली क्लासिफिकेशन पता चल गया, आपको हाइपरटेंसिव रेट टोटल ग्रॉस रेटिनल पैथोलॉजी में कैसे चेंजेस आता है इन हाइपरटेंसिव रेटिनोपैथी। एक और रिपीट कर रहा हूँ, ग्रॉस के कैसे आते हैं हमारा स्टेज वन और स्टेज टू। अगर आप देखोगे पिक्चर्स को देखोगे, अगर आप तो ये अगर पिक्चर्स देखोगे तो इसमें क्या होगा ना, ग्रेड वन टू वन प्लस टू होता है। ग्रेड वन में क्या होता है, वैसो कंस्ट्रिक्शन होता है और आर्टेरियल कंस्ट्रिक्शन होता है। ग्रेड टू में वही होता है, वैसो कंस्ट्रिक्शन प्लस एबी लीकिंग होता है। इसमें एक ही स्टेज में कभी कभी दो भी, ऐसे नहीं कि पहले ग्रेड वन आएगा ग्रेड टू, कभी कभी एक ही स्टेज में एक ही फॉर्म मतलब पेशेंट में दो साइन भी दिखता है, मतलब आर्टेरियल कंस्ट्रिक्शन रहते हैं और क्या कह रहे हैं, एबी निकिंग। एबी मतलब आपको आर्टरी और वेनस का प्रेस इंडेंटेशन आपको पता चलेगा, आर्टरी उसको सोल साइन बोलते हैं। ये हो गया हमारा ग्रेड वन एंड टू। देन ग्रेड थ्री कैसे आएगा, ग्रेड थ्री में क्या होता है, एक थोड़ा रेटिनल रेटिनल हेमरेज एज वेल एज आर्टरी एंड वेन आर्टरी एबी निकिंग विद आर्टरी वास्को कंस्ट्रिक्शन। इसलिए वो स्टेज टू प्लस रेटिनल हेमरेज इज इक्वल टू स्टेज थ्री बाय ग्रेड थ्री हाइपरटेंसिव रेटिनोपैथी। स्टेज फोर में क्या होता है, एक्सटेंसिव रेटिनल हेमरेज विद मैसिव रेटिनल एक्सुडेशन विद डिस्क एडिमा, राइट, स्टेज फोर ग्रेड फोर बस स्टेज फोर हाइपरटेंसिव रेटिनोपैथी। ये हो गया हमारा ग्रॉस रेटिनल चेंजेस, ग्रॉस रेटिनल चेंजेस इन हाइपरटेंसिव रेटिनोपैथी। इफ यू कंसीडर ओनली पार्ट, ओनली आर्टरी पार्ट, ओके, हाउ द आर्टरी विल गेटिंग अफेक्टेड और आर्टरी विल गेटिंग चेंजेस, सो देन वी विल फॉलो दिस साइन। लाइक देर आर फोर स्टेजेस, पहले क्या होगा हमारा लाइटिंग आर्टरियल लाइट रिफ्लेक्स में चेंजेस आएगा, ब्रॉड एंड लाइट रिफ्लेक्स चेंजेस होगा। फिर स्टेज वन टू में क्या होता है, हमारा एबी निकिंग होता है, एबी निकिंग और वैसो कंस्ट्रिक्शन होगा। देन आ गया कॉपर वायरिंग स्टेज थ्री, मतलब जो वेसल्स और आर्टरी होता है येलोइश हो जाएगा, क्यों, बिकॉज फॉर इंडेंटेशन सॉल्ट साइन। देन फोर्थ स्टेज में क्या होगा, सिल्वर वायरिंग। सिल्वर वायरिंग मतलब जैसे आपको आर्टरी वेसल्स ना पूरा हो जाएगा, क्या होगा पूरा व्हाइट कलर हो जाएगा। तो व्हाइट कलर होने के कारण से क्या होता है, वहां पे ब्लड वेसल्स आगे जा नहीं पाएगा, ब्लॉकेज होगा, स्क्लेरोटिक फेज में आ जाएगा, तो वहां पे क्या होगा हाइपोक्सी चेंजेस होता है, तो एक्सुडेशन फिर से होता है, तो एक्सुडेशन होने के कारण से काफी ज्यादा रेटिना में खराब हो सकते हैं। तो ये था बेसिकली बेसिक क्लासिफिकेशन ऑफ रेटिना, हाइपरटेंसिव रेटिनोपैथी एज वेल एज आर्टरियल क्लासिफिकेशन इन हाइपरटेंसिव रेटिनोपैथी, ठीक है।
सो देन कमिंग टू द ट्रीटमेंट पार्ट, इफ यू कंप्यूटर ट्रीटमेंट पार्ट को अगर कंसीडर करेंगे ट्रीटमेंट पार्ट, सो देयर आर फोर लाइक थ्री कैटेगरीज इन ट्रीटमेंट, माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर. माइल्ड हाइपरटेंशन रेटिनोपैथी में क्या होता है, द ट्रीटमेंट कंसीडर कंट्रोलिंग ओनली बीपी एंड रेगुलर मॉनिटरिंग, नो नीड टू डू एनीथिंग लाइक एबी निकिंग और एबी क्रॉसिंग चेंजेस और एबी निकिंग और एनी काइंड ऑफ वैसोकंस्ट्रिक्शन, नो नीड टू डू एनीथिंग, यू कांट डू एनीथिंग फॉर दैट पर्टिकुलर केसेस, यू जस्ट एडवाइज द पेशेंट टू कंट्रोल द बीपी एंड रेगुलर मॉनिटरिंग. देन मॉडरेट हाइपरटेंशन रेटिनोपैथी क्या होती है, लाइक रेगुलर कंट्रोलिंग ऑफ बीपी एज वेल एज टू रूटीन, आपको क्या होगा कार्डियोवास्कुलर अबनॉर्मलिटी आपको चेक करना है. यहाँ पे लिखा है देखो, रिफर टू फिजिशियन फॉर एसेंशियल टू एक्सक्लूड अदर एसोसिएटेड फैक्टर लाइक डायबिटीज रिलेटेड टू चेक इन अदर कार्डियोवास्कुलर अबनॉर्मलिटीज एंड रूटीन केयरिंग केयर इनक्लूड द बीपी कंट्रोल एंड मॉनिटरिंग मस्ट. मतलब आपको इसमें ऑप्थल का रोल ज्यादा हो जाएगा, बार बार आपको क्या करना पड़ता है, आपको फॉलोअप में रखना पड़ता है पेशेंट्स को. तो सीवियर रेटिनोपैथी में क्या होता है, रिक्वायर्स अर्जेंट ट्रीटमेंट like in as well as systemic, like systemic करना पड़ेगा और क्या करना पड़ेगा, हमें ऑप्थल भी करना पड़ता है. कभी कभी क्या होता है रेटिनल एडिमा हो जाता है, डिस्क एडिमा हो जाता है ना, जिसके बदले हम लोग क्या होता है रेटिनल एडिमा इंजेक्शन यूज करते हैं. और सिस्टमिक यूज भी क्या होता है, काफी ज्यादा चेंजेस होने लगता है, क्या होता है हमारा हार्ट में प्रॉब्लम होने लगता है, रिनल डिस्फंक्शन होने लगता है. तो इस कंडीशन में क्या होता है, अर्जेंट केयर नीडेड होता है, सीवियर हाइपरटेंशन रेटिनोपैथी जिन लोग होता है, हम लोग को अर्जेंट केयर लेना पड़ता है पेशेंट्स को एज वेल एज सिस्टमिक एंड ocular point of view. ठीक है, तो lastly the important note is the BP should be lower in the control fashion. This is crucial to prevent ischemic damage to vital organs such as optic nerve and brain. तो हमारा जो BP है जो control, हमेशा control में रहना चाहिए. कभी कभी अगर जैसे मैंने बोला था पहले starting करने से पहले, हमारा दो stages होता है, एक benign होता है एक malignant होता है. तो जो benign stage में रहता है जो ठीक है, मतलब हमारा control में, लेकिन malignant कभी कभी जो malignant transfer हुआ था उसमें क्या होता है अक्यूट फेज में डैमेज करता है, वो अक्यूट फेज में लाइफ थ्रेटनिंग भी कभी कभी हो सकता है, ब्रेन स्ट्रोक आने होने के कारण भी हो सकता है, हार्ट अटैक भी होने की चांसेस होता है, कार्डियोवास्कुलर चेंजेस में हो सकता है. तो ये सारे कंडीशन हमको दिखना कंसीडर करना पड़ता है व्हाइल एज एन ऑप्थल्मोलॉजिस्ट आल्सो यू कैन कंसीडर दैट पार्ट व्हाइल यू ट्रीटिंग द हाइपरटेंसिव रेटिनोपैथी. अगर आपको लग रहा है एक्सटेंसिव रेटिनल डैमेज है, सीवियर हाइपरटेंसिव रेटिनोपैथी, सो जस्ट चेक ऑन चेक द बीपी, बीपी चेक करना है और उनको पेशेंट को क्या करना है, उनको एडवाइस करना है कि जस्ट फॉलो द इंस्ट्रक्शन एडवाइस बाई फिजिशियन, कि फिजिशियन वो बहुत ज्यादा क्योंकि स्पेशलिस्ट है वो मैनेज करेंगे. अगर माइल्ड मॉडरेट है चलेगा, रेगुलर मॉनिटरिंग है कोई टेंशन नहीं बीपी, लेकिन बीपी हमेशा कंट्रोल में रहना चाहिए.